अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एलिमिक्स टीवी। दोस्तों, आज की वीडियो में हमारे पास है A125F। इसका जो है वो IMI 00 हो गया दोस्तों। तो इसका IMI हम रिपेयर कर देंगे सैमसंग टूल प्रो से। तो सबसे पहले दोस्तों इसका डेवलपर ऑप्शन ऑन करके है, USB डिबगिंग इसका ऑन करते हैं। फिर दोस्तों चले जाते हैं इसका कंप्यूटर के स्क्रीन पे। तो आज हम सैमसंग टूल प्रो Z3X के न्यू जो लेटेस्ट अपडेट है इसकी वजह से इसकी मदद से इसका जो IMI है वो 00 हो गया। इसको रिपेयर करेंगे विदाउट रूट। दोस्तों इसको रूट नहीं करना, रूट के बगैर ये चलता है, काम करता है दोस्तों। तो सैमसंग टूल प्रो में यहाँ पे ओपन कर देता हूँ दोस्तों। इसमें आप मॉडल सेलेक्ट कर दें। तो यहाँ पे दोस्तों IMI लिखो, लेकिन IMI वो जो इसका अपना और रियल IMI है उसको जो है ना लिख देना जो डब्बे पे या इसके पीछे लिखा होता है। क्योंकि दूसरा IMI लगाना जो है दोस्तों वो इलीगल है। तो इसी वजह से इसका ओरिजिनल IMI टाइप कर दे यहाँ पे। तो यहाँ पर मैं सिम 1 और 2 का, चूँकि इसका डब्बा मेरे पास पड़ा हुआ है, तो मैं 1 और 2 दोनों को लगा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं IMI लिख देता हूँ दोस्तों। IMI टाइप करने के बाद आपने दोस्तों ये रिपेयर पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैंने रिपेयर पे क्लिक किया है। विदाउट रूट ये हो जाता है, बड़ी आसानी से हो जाता है ये दोस्तों। तो यहाँ पे इसका प्रोसेस जारी है। थोड़ा वेट करना पड़ेगा दोस्तों। ये जब रिपेयर हो जाता है तो फिर उसको फैच भी करना है। रिपेयर के बाद ये रिबूट हो जाते हैं ऑटोमेटिकली मोबाइल। तो यहाँ पे ये कुछ लोडिंग करेगा, इसके बाद रिबूट हो जाएगा। रिबूट के बाद इसको पैच ज़रूर कर देना दोस्तों। तो यहाँ पर ये एग्जीक्यूटिंग हो रहा है दोस्तों। यहाँ पे ये IMI जो है वो राइट हो जाता है और यहाँ पे ये सक्सेसफुली राइट हो गया। तो दोस्तों यहाँ पे मोबाइल रिबूट हो गया। मोबाइल रिबूट होने के बाद यहाँ पे मोबाइल ऑन हो जाएगा और इसके बाद आपको अपने मोबाइल को फैच करना है। तो दोस्तों यहाँ पे सारा प्रोसेस हो गया। आप मोबाइल को ऑन करते हैं और चेक करते हैं कि क्या इसका ये सक्सेसफुली काम शुरू कर गया या नहीं। तो दोस्तों मोबाइल को मैंने यहाँ पे ऑन किया हुआ है। तो यहाँ पे इसका हम चेक कर देते हैं IMI। पहले इसका 00 था, अभी आप देख रहे दोस्तों ये देख रहे हो दोस्तों, ये इसका IMI सक्सेसफुली